Welcome everyone to the online tutorial class of Cambridge Public School CPS. Myself, Shaheen Parveen, your science teacher. Today, I am here to discuss class 6, chapter Science Around Us. Let's move now. Firstly, look here, introduction. In this chapter, we will study about science and some other topics related which is given below. First one is, what is science? Vigyan kya hai? Second, branches of science. Vigyan ki shakhaein. How does a scientist work? Vigyanik kaise kaam karte hain? Third, some eminent scientists, Indian and other countries scientist. Kuch prasiddh vigyanikon ke baare mein hum log padhenge jo hamare desh Bharat se hain aur dusre deshon se bhi hain. Fifth, uses and misuses of science. Vigyan hamare liye kis tarah se labdayak hai aur kis tarah se nuksandeh hai, yani iske upyog aur nuksan dono ke baare mein padhenge. Now, firstly look, what is science? Vigyan kya hai? Science is a system of acquiring and organizing knowledge by using the scientific method. Vigyan krambadh tarike se prapt kiya gaya vaisa gyan hai jo hame scientific methods ke dwara, means vaigyanikon ke tarikon ke dwara jo hai hame prapt hota hai. Science uses observation and experimentation to describe and explain natural phenomena which helps us to understand. Vigyan jo hai uske dwara observation aur parikshan ki prakriya hoti hai jo varnan karta hai prakritik ghatnaon ka jo hame madad karte hain in sari ghatnaon ko samajhne mein, jaise how a plant grows, paudha kaise grow hota hai, aur why a piece of metal makes a sound when struck. Jab do metal aapas mein takrate hain to unse aawaz hoti hai, kyun? In sab ke bare mein hum log vigyan ke andar padhte hain. Now, branches of science, vigyan ki shakhaein. Physical science is the study of the physical world around us. It is the study of the structure and properties of non-living things and the energy and laws that govern natural phenomena related to non-living things such as eclipse, land and sea breeze. Physical science, bhautik vigyan ke antargat hum log apne aas paas ki jitni bhi cheeze hain, non-living things, nirjeev, jise hum log dekh sakte hain, chhu sakte hain, उस नॉन लिविंग थिंग्स के स्ट्रक्चर, प्रॉपर्टीज़, उससे रिलेटेड एनर्जीज और लॉस के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, जैसे इक्लिप्स, लूनर इक्लिप्स, सोलर इक्लिप्स, लैंड एंड सी ब्रीज. द टू मेन ब्रांचेज ऑफ फिजिकल साइंस आर फिजिक्स एंड केमिस्ट्री. फिजिकल साइंस के दो मेन ब्रांच होते हैं, फर्स्ट फिजिक्स एंड सेकेंड केमिस्ट्री. फिजिक्स इज़ द स्टडी ऑफ मैटर एंड एनर्जी. फिजिक्स के अंतर्गत हम लोग किसी भी पदार्थ के बारे में और उसके ऊर्जा के बारे में पढ़ते हैं. केमिस्ट्री इज द स्टडी ऑफ द कंपोजिशन एंड बिहेवियर ऑफ मैटर. इसके अंतर्गत हम लोग किसी भी पदार्थ के कंपोजिशन के बारे में, पदार्थ किस किस चीज़ों से मिलकर बना है, उसका बिहेवियर कैसा है, उसका नेचर कैसा है, उसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं. नाउ बायोलॉजिकल साइंस इज द स्टडी ऑफ लिविंग थिंग्स. जैविक विज्ञान के अंतर्गत हम लोग सजीवों का अध्ययन करते हैं, वैसा जीव जिसमें जान हो, सजीव के बारे में अध्ययन करते हैं. द टू मेन ब्रांचेज ऑफ बायोलॉजिकल साइंस आर बॉटनी एंड जूलॉजी. बायोलॉजिकल साइंस के दो मेन ब्रांच होते हैं, बॉटनी एंड जूलॉजी. बॉटनी इज़ द स्टडी ऑफ प्लांट्स. बॉटनी के अंदर हम लोग पादप यानी पौधों का अध्ययन करते हैं. जूलॉजी इज़ द स्टडी ऑफ एनिमल्स. इसके अंतर्गत जितने भी जानवर हैं, चाहे छोटे हो, बड़े हो, इवन ह्यूमन बींग्स भी इसी
एनिमल्स की कैटेगरी में आते हैं? नाउ हाउ डज अ साइंटिस्ट वर्क, वैज्ञानिक कैसे काम करते हैं? द साइंटिस्ट स्टेट्स द प्रॉब्लम, वैज्ञानिकों को भी प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है. ही एंड शी मेक्स ऑब्जर्वेशन, मेजरमेंट्स एंड कंसल्ट्स बुक्स, जर्नल्स एंड अदर साइंटिस्ट टू कलेक्ट इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू द प्रॉब्लम. वैज्ञानिक ऑब्जर्वेशन के द्वारा जब वो अपना ऑब्जर्वेशन करते हैं तो वो कंसल्ट करते हैं बुक से, जर्नल से और दूसरे साइंटिस्ट से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं. जो भी वो एक्सपेरिमेंट कर रहे हो, अगर उसमें कुछ प्रॉब्लम्स हो तो वो अपने सीनियर से भी कंसल्ट करते हैं. ही एंड शी क्रिएट्स हाइपोथेसिस डैट इज़ अ पॉसिबल एक्सप्लेनेशन टू द प्रॉब्लम्स, और वो अपना एक थीसिस तैयार करते हैं जिसमें कि एक पॉसिबल एक्सप्लेनेशन होता है उस प्रॉब्लम से रिलेटेड, कि उस प्रॉब्लम्स को कैसे शॉर्ट आउट करेंगे, कैसे उसको उस एक्सपेरिमेंट को वो कम्प्लीट करेंगे. वो अपना एक थीसिस तैयार करते हैं. ही एंड शी कैरीज आउट एक्सपेरिमेंट टू टेस्ट इफ द हाइपोथेसिस इज करेक्ट. वो अपना एक्सपेरिमेंट एक टेस्ट के थ्रू करते हैं, जब वो सक्सेस हो जाते हैं तब वो हाइपोथेसिस उनका करेक्ट होता है, तब वो अपने एक्सपेरिमेंट के थ्रू जाने जाते हैं. इफ़ द हाइपोथेसिस वेरीफाइड एक्सपेरिमेंटली इट बिकम्स अ थ्योरी और अ लॉ, और जब ये वेरीफाइड हो जाता है एक्सपेरिमेंटली उनके एक्सपेरिमेंट के थ्रू, तब वो एक थ्योरी और लॉ के रूप में पूरी दुनिया में जाना जाता है. इफ़ द हाइपोथेसिस बी इनकरेक्ट, अगर उनका थीसिस इनकरेक्ट रहा, वो सक्सेस नहीं हो पाए, उनका एक्सपेरिमेंट सक्सेस नहीं हो पाया, तब वो उनको फिर से दोबारा अपना थीसिस लिखना पड़ता है और उसे टेस्ट करना पड़ता है. यूजेस ऑफ साइंस, हेल्थ एंड लॉन्गेविटी. Developments in biological science have made it possible for us to live a longer and healthier life. जैविक विज्ञान के क्षेत्र में जो विकास हो रहा है, इस कारण ये पॉसिबल हो पाया है कि आज के डेट में लोग एक हेल्दी लाइफ और लॉन्ग लाइफ को जी सकें. फॉर एग्जाम्पल, बेटर मेथड्स ऑफ डायग्नोसिंग डिजीजेज सच एज ब्लड टेस्ट, यूरिन टेस्ट, सीटी स्कैन, अल्ट्रासाउंड एक्सेट्रा, इस तरह के बहुत सारे टेस्ट हैं जिसके द्वारा जो है हम लोगों को बीमारियों का पता चलता है और सही समय पर उस बीमारी का इलाज किया जाता है और लोग मरने से बच जाते हैं, उनकी लाइफ लॉन्ग हो जाती है. मेडिसिन्स फॉर द प्रिवेंशन ऑफ डिजीजेज एंड एंटीबायोटिक्स फॉर क्योरिंग डिजीजेज, बहुत सारी दवाओं का आविष्कार हुआ जिससे कि उस बीमारियों से बचा जा सकता है. बहुत सारे एंटीबायोटिक्स भी हैं जिससे बीमारियों से क्योरिंग हो सकता है. बेटर सैनिटेशन एंड मोर हाइजीनिक कंडीशन, स्वच्छता जो है इसके द्वारा और हाइजीन के द्वारा, हाइजीनिक कंडीशन के द्वारा भी जो है हम अपने हेल्थ को अच्छा रख सकते हैं, अपनी लाइफ जो इंक्रीज कर सकते हैं. वैक्सीन्स टू इरेडिकेट डिजीजेस, बहुत सारे वैक्सीनों का भी आविष्कार हुआ जिससे बीमारियों से बचा जा सकता है. जैसा कि आप लोग जानते ही हैं, जन्म के बाद से ही बहुत सारा वैक्सीनेशन का प्रोसेस शुरू हो जाता है, बच्चों को बचपन से ही टीका दिया जाता है ताकि उन्हें किसी तरह की कोई बीमारी नहीं हो. नाउ ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट के क्षेत्र में भी विज्ञान का बहुत बड़ा हाथ है. Our modes of transport have become better with faster and more efficient automobiles, railways, ships and aeroplanes. Students, जैसा कि आप जानते हैं, पहले ज़माने में लोग बैलगाड़ी का यूज़ किया करते थे, लेकिन धीरे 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 जो है ट्रांसपोर्ट में रिवोल्यूशन आया और लोग आज के डेट में एरोप्लेन, ट्रेन, बस, कार्स, इस सब का यूज़ कर रहे हैं, जो कि बहुत कम समय में एक जगह से दूसरी जगह चली जाती है. दैट मीन्स नाउ अडेज पीपल सेविंग टाइम एंड एनर्जी ऑल्सो, बिकॉज इन अर्लियर टाइम दे यूज देयर फूड, दे जस्ट यूजिंग कार्ट, दैट्स वाई. तो ये काफ़ी बहुत बड़ा योगदान है विज्ञान का ट्रांसपोर्ट के क्षेत्र में भी. कम्युनिकेशन, संचार,
Computers and satellites have brought about a revolution in communication. कंप्यूटर और सैटेलाइट ने तो क्रांति ही ला दी है कम्युनिकेशन के क्षेत्र में. आज हम घर बैठे ही दूसरे देशों में रह रहे लोगों से वीडियो कॉल, चैट, फोनिक, टेलीफोनिक कॉल, हर तरह से बात कर सकते हैं. द इंटरनेट, ईमेल एंड मोबाइल्स आर रिसेंट इन्वेंशन डैट हैव मेड कम्युनिकेशन ईजियर. और इन सब के द्वारा कम्युनिकेशन आज की डेट में बहुत ही आसान हो गया है. आप लोग भी देख रहे होंगे, आज घर बैठे ही ईमेल, इंटरनेट, मोबाइल सारे चीज़ों का यूज़ कर रहे हैं. सो कम्युनिकेशन में भी साइंस का बहुत बड़ा हाथ है. नाउ क्लॉथिंग, सिंथेटिक मटेरियल्स सच एज नाइलॉन एंड पॉलिएस्टर, जितने भी सिंथेटिक मटेरियल से जो नाइलॉन और पॉलिएस्टर के बने हुए हैं, ये भी एक डेवलपमेंट ऑफ साइंस का ही पार्ट है. In the 20th century are used to make different types of cloths that are easy to wash. It improves bleaching, dyeing and printing technique to improve the quality of cloths. 20th century में जो कपड़े बने वो अलग अलग तरह के कपड़े हैं. इसको आसानी से ईजिली वॉश किया जा सकता है. इसमें ब्लीचिंग, डाइंग, प्रिंटिंग टेक्निक्स का भी यूज़ किया गया जिससे क्वालिटी, कपड़े की क्वालिटी को इंक्रीज़ किया. आप भी देख रहे होंगे, आप लोगों के पास भी, आप लोग भी अलग अलग तरह का कपड़ा पहनते होंगे, जैसे पार्टी वेयर हो गया, या फिर कहीं पार्टी में गए, शादी में गए, या फिर सीजनल ड्रेसेस जो होते हैं, विंटर, समर, रेनी, अलग अलग तरह के ड्रेसेस हो जाते हैं. तो ये सब भी एक साइंस का ही पार्ट है, मतलब साइंस के द्वारा ही जो है ये सब पॉसिबल हो पाया है. अप्लायंसेस एंड गैजेट्स, वॉशिंग मशीन्स, रेफ्रिजरेटर्स, आयरन, हेयर ड्रायर, मिक्सर ग्राइंडर्स, टोस्टर्स, इटीसी हैव मेड आवर लाइफ्स मच मोर कम्फर्टेबल. ये सारी चीज़ें ने हमारी लाइफ को बहुत ज़्यादा कम्फर्टेबल बना दिया है और हम लोग कम समय में ही सारी चीज़ों का यूज़ कर लेते हैं और टाइम भी सेव कर लेते हैं. वी यूज़ एयर कंडीशनर्स एंड एयर कूलर्स ड्यूरिंग हॉट वेदर. गर्मी के दिनों में हम लोग एसी का यूज़ करते हैं, एयर कूलर्स का यूज़ करते हैं. हीटर्स एंड रेडिएटर्स कीप अस वार्म इन कोल्ड वेदर. और ठंड में हम लोग हीटर और रेडिएटर्स का यूज़ करते हैं ताकि हमारा बॉडी गर्म रहे, हम अपने आप को ठंड से बचा सकें. दिस इज़ द ऑल्सो यूजेज ऑफ साइंस. रिक्रिएशन दैट मीन्स मनोरंजन. टुडे वी हैव अ वाइड रेंज ऑफ रिक्रिएशनल फैसिलिटीज to choose from. Movies, documentaries and TV have better quality picture and sound. आज के डेट में हम लोग मनोरंजन के अलग अलग साधन जैसे टीवी है, मूवीज़ है, कोई भी डॉक्यूमेंट्रीज हैं, टीवी की पिक्चर क्वालिटी और साउंड भी देख लीजिए, पहले के कंपैरिजन में अब बहुत ज़्यादा पिक्चर क्वालिटी अच्छी मिलती है, साउंड भी काफ़ी अच्छा रहता है. हम लोग बहुत तरह के मूवीज़ देखते हैं, कार्टून्स हैं, वीडियो गेम से, बहुत सारी चीज़ों से हम लोग अपना मनोरंजन करते हैं. म्यूज़िक सिस्टम्स यूजिंग सीडीज एंड डीवीडीज गिव क्रिस्टल क्लियर साउंड. म्यूज़िक सिस्टम्स भी काफ़ी डेवलप कर गया, सीडीज और डीवीडीज के हेल्प से बहुत ही क्लियर साउंड हम लोग को सुनाई देता है. हम लोग रिक्रिएशन करते हैं ईजली. नाउ एनर्जी, मोस्ट ऑफ द गैजेट्स वी यूज नीड इलेक्ट्रिसिटी टू फंक्शन. सो वी हैव फाउंड वेज टू जनरेट इलेक्ट्रिसिटी फ्राम डिफरेंट सोर्सेज. बहुत सारे गैजेट्स जो होते हैं उसमें वो इलेक्ट्रिसिटी से चलते हैं. सो हम लोगों को इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करना होगा अलग अलग सोर्सेज से. यूजिंग सोलर एनर्जी फॉर द जनरेटिंग इलेक्ट्रिसिटी इज़ एन इम्पॉर्टेंट एरिया ऑफ रिसर्च टूडे. आज के डेट में ज़्यादा से ज़्यादा सोलर एनर्जी का यूज़ किया जा रहा है, चूँकि जैसा कि आप जानते हैं कोल और पेट्रोलियम जो है इसका इतना ज़्यादा अंधाधुंध यूज़ हुआ है कि वो आज के डेट में ये काफ़ी कम रह गया है. अगर हम लोग अभी भी कंटिन्यू यूज़ करेंगे तो ये कोल और पेट्रोलियम जो है दिखाई नहीं देगा हम लोगों को कुछ दिनों के बाद, क्योंकि ये फॉसिल फ्यूल्स हैं. सो हम लोग उसको, उस एनर्जी को सेव करें और सोलर एनर्जी यानी सनलाइट से जो एनर्जी हम लोगों को मिलती है उसका यूज़ करें किसी भी गैजेट्स को चलाने में. इससे हमारा एनर्जी भी सेव होगा. नाउ सम इमिनेंट साइंटिस्ट, कुछ प्रसिद्ध वैज्ञानिकों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे. देयर हैव बीन अ लार्ज नंबर ऑफ इमिनेंट साइंटिस्ट ऑल ओवर द वर्ल्ड हु हैव कंट्रीब्यूटेड इमेंसली टू द ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ऑफ साइंस.
बहुत सारे साइंटिस्ट हैं जिन्होंने पूरी दुनिया में अपना कंट्रीब्यूशन दिया है ग्रोथ डेवलपमेंट ऑफ साइंस के रूप में, मतलब विज्ञान के क्षेत्र में उनका बहुत बड़ा योगदान है। काफ़ी चीज़ों का उन्होंने आविष्कार किया। आज हम जो भी चीज़ें अपने आसपास देख रहे हैं, हर एक चीज़ में एक साइंस विज्ञान छुपा है। कोई भी सामान अगर आप यूज़ कर रहे हैं, वो भी एक वैज्ञानिकों के द्वारा, एक्सपेरिमेंट के द्वारा ही मिला हुआ सामान है जो कि हम तक पहुँच पाया है। सो लेट्स सी अबाउट दिस ऑल साइंटिस्ट। फर्स्ट वन इज जगदीश चंद्र बोस। ही इज़ एन इंडियन साइंटिस्ट। जगदीश चंद्र बोस वॉज बॉर्न इन 1858। ही स्टडीड रेडियो वेव्स एंड सेंसिटिविटी इन प्लांट्स। इनका जन्म 1858 में हुआ था और इनके बारे में पौधों में जान होती है ये इस चीज़ का पता इन्होंने ही लगाया था, जगदीश चंद्र बोस ने ही। नाउ सी वी रमन वॉज द फर्स्ट इंडियन टू विन द नोबेल प्राइज फॉर फिजिक्स इन 1930 फॉर हिज डिस्कवरी ऑफ द रमन इफेक्ट विच एक्सप्लेन सर्टेन बिहेवियर्स इन लाइट। 1930 में इन्हें नोबेल प्राइज़ दिया गया था फिजिक्स में, क्योंकि उन्होंने खोज किया था रमन इफेक्ट्स का। लाइट के क्षेत्र में इनका बहुत बड़ा योगदान है। होमी बाबा, ही वॉज अ फिजिस्ट वर्कड ऑन एटॉमिक एनर्जी। ही लेड द फाउंडेशंस ऑफ एटॉमिक एनर्जी रिसर्च इन इंडिया। इनके नाम पे ही होमी बाबा रिसर्च सेंटर भी है एटॉमिक एनर्जी के क्षेत्र में, इनका बहुत बड़ा हाथ है। एच जी खुराना वॉन द नोबेल प्राइज फॉर मेडिसिन फॉर हिज वर्क ऑन जीन्स। APJ अब्दुल कलाम, स्टूडेंट्स आई थिंक यू ऑल नो बेटर अबाउट हिम। APJ अब्दुल कलाम इमेंस कंट्रीब्यूशंस टू द डेवलपमेंट ऑफ मिसाइल्स सच एज अग्नि एंड पृथ्वी इन इंडिया। इंडिया में अग्नि और पृथ्वी मिसाइल्स में इनका, उसके डेवलपमेंट में इनका बहुत बड़ा हाथ है। ही वेंट ऑन टू बिकम द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इन 2002। 2002 में इन्हें राष्ट्रपति के रूप में चुना गया था। Archimedes was a Greek physicist and mathematician, described the laws of floating and sinking. Galileo Galilei, an Italian astronomer, was the first to use the telescope to study the sun and planets. He also discovered the principle of pendulum clocks. स्टूडेंट्स इन्होंने टेलीस्कोप का आविष्कार किया था जिस कारण आज हम लोग प्लैनेट्स को देख पाते हैं, और पेंडुलम क्लॉक्स का जो प्रिंसिपल था वो इन्होंने ही दिया था। आइज़क न्यूटन एंड इंग्लिश फिजिस्ट एंड मैथमेटिशियन डिस्कवर्ड द लॉज ऑफ मोशन एंड द लॉज ऑफ ग्रेविटेशनल। ही डिमॉन्स्ट्रेट द स्प्लिटिंग ऑफ वाइट लाइट इंटू 7 कलर्स। न्यूटन ने ही पता लगाया था पृथ्वी में एक ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, ग्रेविटी होती है। जैसे कि आप लोग एक स्टोरी पढ़े ही होंगे, एप्पल की स्टोरी, ये ट्री के नीचे बैठे हुए थे और एप्पल जैसे नीचे गिरा, इन्होंने ये सोचा कि एप्पल नीचे ही क्यों गिरा। तब उसके बाद इन्होंने अपना एक्सपेरिमेंट शुरू किया और लास्टली इन्होंने डिस्कवर किया कि पृथ्वी के पास अपना एक ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, और इन्होंने अपना एक लॉज दिया, लॉज ऑफ ग्रेविटेशन। अल्बर्ट आइंस्टीन, ही वॉज अ जर्मन बॉर्न फिजिस्ट हु डेवलप्ड द थ्योरीज ऑफ रिलेटिविटी। ही वॉन द नोबेल प्राइज फॉर फिजिक्स इन 1921 फॉर हिज एक्सप्लेनेशन ऑफ द फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। ये जर्मन में इनका जन्म हुआ था, ये बहुत बड़े फिजिस्ट थे। इन्हें 1921 में फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के एक्सप्लेनेशन के क्षेत्र में इन्हें जो है नोबेल प्राइज़ दिया गया था। थॉमस अल्वा एडिशन, स्टूडेंट्स एज यू नो एस्ट्रोहोम द बल्ब इज़ ग्लोइंग, दैट इज़ इन्वेंट बाय थॉमस अल्वा एडिशन। इन्हीं के आविष्कार के द्वारा ही आज हम लोग बल्ब को जानते हैं,
Thomas Alva Edison was a great inventor whose invention included the gramophone and electric bulb. Now, misuses of science. विज्ञान किस तरह से हमारे लिए नुकसानदेह है, हानिकारक है, देखिए. वेस्ट फ्रॉम मेनली व्हीकल्स एंड फैक्ट्रीज लीड्स टू पॉल्यूशन ऑफ एयर, वाटर एंड लैंड. जितनी भी गाड़ियों से धुएं निकलते हैं या फैक्ट्री से जो भी धुएं या फिर उसका वेस्ट जो निकलता है वो सीधे एयर, वाटर, लैंड को पॉल्यूट करता है. दिस पॉल्यूशन इज थ्रेट टू आवर हेल्थ एंड लाइफ. और यही पॉल्यूशन जो है हमारे हेल्थ को, हमारे लाइफ को नुकसान पहुंचा रहा है. सेकंड, सम पॉल्यूटिंग गैसेस रिलेटेड इनटू द एयर काउज डिप्लीशन ऑफ द ओजोन लेयर इन द अपर एटमॉस्फेयर. दिस एक्सपोजेस अस टू द हार्मफुल रेज इन सनलाइट. कंटिन्यू गैस के रिलीज होने से एनवायरनमेंट में पॉल्यूशन फैल रहा है और ये पॉल्यूशन के कारण ओजोन लेयर जो है इफेक्टेड हो रहा है. क्योंकि ओजोन लेयर जो है हमें प्रोटेक्ट करता है अल्ट्रावायलेट रेज से, हार्मफुल रेज से जो सन से डायरेक्ट मिलती है. तो पॉल्यूशन के कारण क्या हो रहा है, ओजोन लेयर में जो है पतला होता चला जा रहा है, उसमें होल हो रहे हैं और अल्ट्रावायलेट रेज जो है डायरेक्ट जो है पृथ्वी पर पहुँचना स्टार्ट हो गया है, जिस कारण लोगों को स्किन डिजीजेस, कैंसर्स, स्किन से रिलेटेड बहुत सारी बीमारियां हो रही हैं, आईज इरिटेशन भी हो रहा है. तो ये मिसयूजेस ऑफ साइंस है. पॉइजनस गैसेस एंड हार्मफुल रेडिएशंस फ्रॉम फैक्ट्रीज हैव किल्ड एंड हार्म थाउजेंड ऑफ पीपल. अब देखिए, पॉइजनस गैसेस और हार्मफुल रेडिएशन जो फैक्ट्री से निकल रहे हैं वो डायरेक्ट किल कर रहे हैं, हार्म कर रहे हैं बहुत सारे लोगों को, हज़ारों लोगों को नुकसान पहुँचा रहे हैं. Bombs such as the atomic and hydrogen bombs threaten the entire human population today. और ये bomb जो है, atomic bomb हो या hydrogen bomb हो, इनके use से बहुत सारे लोगों के मतलब entire population जो है आज के date में वो खतरे में है इनकी वजह से. So I hope students you have enjoyed this chapter properly. आप इस सारे चैप्टर को अच्छे से इंजॉय किए होंगे, इंजॉय करके पढ़े होंगे, आपको समझ में भी आया होगा. अगर नहीं तो आप स्लाइड को स्टॉप करके भी उस सारे पॉइंट्स को नोट कर सकते हैं अपने नोट कॉपी में. नाउ एक्सरसाइज, हेयर गिवन सम क्वेश्चंस रिलेटेड टू दिस होल चैप्टर. यू विल राइट दिस ऑल क्वेश्चंस इन योर नोट्स कॉपी एंड यू विल प्रैक्टिस दिस ऑल. Your first question is, what is science? Second, explain about any two Indian scientists. Third, in what ways science harmed us? Fourth, explain how science has helped us in the following areas like health and communication. Fifth, which Indian scientist became president of India in 2007? Give the name of any five Indian scientists and any five other country scientists. What is physical science? What is biological science? Why is science helpful in clothing? What is hypothesis? These all questions you will write properly in your notes copy. So students, thank you.